कहा जाता है कि रिश्ते ऊपर वाला आसमान में बनाता है और उसको ज़मीन पे जो है लोग जोड़ते हैं। लेकिन आज मैं मौजूद हूँ विद्दी और हृदेश की शादी में। आप देख सकते हैं कि ये एक ऐसी शादी है जहाँ रिश्ता भी ऊपर वाले ने आसमान में तय किया और ये उसको जोड़ने आसमान में ही जा रहे हैं। जी हाँ, बिल्कुल मेरे पीछे खड़ा है ये बोइंग 747, जिसको क्वीन ऑफ स्काई भी कहा जाता है। इसमें जो है तकरीबन 300 लोग आज आसमान में जा रहे हैं और आसमान में विद्दी और हृदेश की शादी होगी। Alright, so I am with all the Hawaiis for the Hawaii wedding. मैं ख्वाबों की शहजादी, मैं हूँ हर दिल पे छाई, बादल है मेरी जुल्फे, बिजली मेरी अंगड़ाई, बिजली गिरा दे मैं हूँ आई, कहते हैं मुझको हवा हवाई, हवा हवाई। So now this is sequel to my wedding in the air was in '94, almost 28 years back. Now this is for my daughter, a gift from her father. तो हमारे साथ बने रहिए, चलते हैं अंदर और देखते हैं क्या इंतज़ाम है और कैसे होती है आसमान में शादी। I'm very very happy to marry my childhood sweetheart, my high school sweetheart, up in the flight. Thanks to Jetex, thanks to everybody, thanks to both our parents. I'm super excited. I could have never imagined that I wasn't there for my parents' wedding and they'd recreate something like this for us. सेरेमनी है, उसे प्लीज कोई भी रिकॉर्ड नहीं करेंगे और किसी भी सोशल मीडिया पर उसे शेयर नहीं करेंगे, क्योंकि ये एक रिलीजियस सेरेमनी है और ये उसकी कंडीशन है, ये उसकी रीत है। फ्लाइट अभी हवा में है और हम ऑलरेडी सीटों पे चढ़ गए। पूरी अरे किससे दोगे, हो गया ये गाना, हो गया। Like and subscribe to our channel. Hit the bell icon to get notification from the Brew News.